दोस्तों इस दुनिया में लोगों की बर्बादी का एक बहुत प्रमुक कारण है वो है खुद से नफरत करना आज मैं आपको कुछ बातें बताऊँगा ध्यान से सुनना अपनाना जो खुद के प्रती नफरत है ना हीन भावना है खुद से प्रेम नहीं कर पा रहे है वो भाव खतम हो जाएगा अंध्यारा छड़ जाएगा और दिर निकल आएगा आपने भूत में बहुत बड़ी गलती करी गुना करा बेफकूफी करे आज आप खुद को माफ नहीं कर पा रहे हैं खुद को कम समझ रहे हो खुद से नफरत कर रहे हो और जो फल मिल रहे हैं उसके बदले में उनको भोग नहीं पा रहे हैं रो रो कर भोग रहे हो आपको ऐसा बिलकुल नहीं करना है जो भूत में आपने किया उसको सुधारना तो है पर उसके साथ खड़े रहना है उसको ओन करना है मैंने वो किया मैं गलत था गलती करी सुधरूंगा पर मैंने वो किया है मैं उसको मानता हूँ अपनाता हूँ और जो भी उसके फल मिलेंगे वो भी मेरे है अच्छे फलोगों थो हम अपना लेते हैं बुरे फलोगों कौन अपनाएगा वो भी मेरे मुझे जो सजा मिलेगी चाह किसी से बिछणना पड़े कुछ नुकसान जिनना पड़े मैं जहलूँगा क्योंकि वो काम मैंने किया है मैं उसका मालिक हूँ उसे ओन करता हूँ उसके दुवारा पैदा की हुए दुखों को कमियों को भोगूँगा और जीवन में आगे बढ़ूँगा आपका कोई अपना है बिमार है कमजोर है उसके साथ खड़े रहते हो न तो ऐसी आपका बच्चे के लिए हमेशा ममता ही रहती है असीमित प्रेम रहता है हमेशा खुद को ऐसे देखो कि मैं अपना बच्चा हूँ मुझे एक बच्चे की तरह खुद को पालना है मुश्किलों से निकालना है सुकी रखना है, कुश रखना है कोई गलती है तो सुधारना है, कोई कमी है तो पूरी करने है, अशान्ती है तो शान्ती लेकर आने है, मुझे अपनी खुद की परवरिश करनी है, चाहे आज पूरी दुनिया मेरे खिलाफ खड़ी हो जाए, मेरा मजाग उड़ा है, मैं अपने साथ खड़ा रहूँगा, अपना सम्मान करूँगा, नि खुद को प्रेम करने के लिए इस दुनिया का मौताज नहीं हूँ, चाहे हजार लोग मुझसे नफरत करें, मैं खुद से प्रेम करूँगा, मैं अपने लिए तालिया बजाओंगा, अपनी तारीफ करूँगा, अपनी पीठ तबत टपाओं नहीं कुछ से नफरत करके हल नहीं निकलेगा कुछ से प्रेम करके निकलेगा कमिट्मेंट से निकलेगा कि अब मुझे अपने आपको सुधारना है जीवन को सुधारना है अब मुझे आगे बढ़ना है अपना ख्याल करना है अपने आपको दलदल से खीच कर भार निकालना ह एक नया कदम लेना है आज के दिन में, जो मेरी प्रोग्रेस की तरफ हो, मेरी खुशियों की तरफ हो, सुधरने की तरफ हो, जजबे के साथ आगे बढ़ना है, आज कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा, पहले ही फसा हुआ हूँ, बहुत नुकसान हो गया, आज महनत भी करूँग जो भविश्य में एक खुश एक प्रसंद इनसान है, वो भी मही हूँ, और जो आज इतना दुखी तूटा हुआ इनसान है, वो भी मही हूँ, हम दोनों एक दूसरे के साथ हैं, मैं इसको यहां से उठाकर वहाँ पर लेकर जाओंगा, मेरी जिम्मेदारी है, जिस इनसान अपने जीवन के लिए कदम उठा लिए, जीवन की प्रगती के लिए, मेरक से निकलने के लिए, नुकसान को भरने के लिए, वो इनसान कभी भी खुछ से नफरत नहीं करेगा, खुछ से नफरत वो करेगा, जो कुछ करना नहीं चाहता, जीवन को सुधारना नहीं चाहता, उसी दलदल में पढ़े रहना चाहता है comfort zone चाहिए उसको वो खुछ से नफरत करेगा कर ली खुछ से नफरत, मेरा तो जीवन ही बेकार है, गया गुजरा है मैं क्यों मेहनत करूँ मेहनत करोगे, आगे बढ़ोगे, तो खुछ से प्रेम होगा दोस्तों अक्सर बता है, लोग अपने जीवन से क्यों नफरत करते है क्योंकि वो जीवन से नब बहुत बड़ी-बड़ी expectations रखते है बादलों में किला बना लू हमेशा हमेशा के लिए जीता रहो पूरी दुनिया बस मुझे ही पूछे ये सपना पूरा हो जाए, वो पैसा मिल जाए, वो दौलत मिल जाए मेरे साथ कभी भी इतना सा भी कुछ बुरा ना हो, गलत ना हो एक्सिडेंट ना हो, नुक्सान ना हो और जब ऐसी unrealistic artificial expectations रखेंगे, वो तो तूटेंगी, हर रोज तूटेंगी फिर हम कुछ से नफरत करेंगे, मेरा तो जीवन बेकार है, उसने मुझे कुछ दिया ही नहीं सब कुछ झीन लिया, ये सिरफ बेवकूफी है और कुछ नहीं आज ही हलके होकर जीओ, मुक्त होकर जीओ, कोई expectation नहीं जीवन मिला है, जी रहा हूँ, उर्जा मिली है, उसका प्रयोक कर रहा हूँ, करम कर रहा हूँ पूरे दिन खाता हूँ, पीता हूँ, सोता हूँ, काम करता हूँ कुछ मिले तो ठीक, ना मिले तो ठीक, जीवन तो चलता रहेगा, हम मस्त रहेंगे, मुक्त रहेंगे नहीं होगी आपको अपने अपके अपसे नफरत, कुछ है नहीं है, बिना बात के भारी-भारी expectations अपने कंदों पर रख लिए, और जीवन के कंदों पर रख लिए, दोस्तो प्रकृती के साथ एक हो जाओ, मदमस्त होके, मुक्त होकर जीवन को हवा के जोगे की तरह भाओ, जीवन की जिम्मेदारी है कि सारी खुशियां मुझे ला करते हैं, मुझे परफेक्ट बनाते हैं। आज आपके पास अंगिनत सहुलियते हैं, चाय कुछ विशे हो परेशानी के, वो अंगिनत सहुलियते भी जीवन की जिम्मेदारी नहीं है। एक सेकिन में सब कुछ चिन सकता है पता भी नहीं चलेगा और लोगों के साथ ऐसा होता है क्योंकि आज आपके पास जो भी सहुलियत है सारा पैसा चिन गया तो भी शरीर सलामत है वो भी बहुत से लोगों के पास नहीं है सालों साल से बिस्तर पर पड़े हुए हिल भी नहीं तो अगर उनकी वो हालत है तो आपकी भी हो सकती है प्रकृती की जीवन की जिम्मेदारी कोई नहीं है जो आप मानके बैठे हो ना ये गलत मानके बैठे हो अपनी सहुलियतों का आधर करो चाहे बहुत कुछ बुरा होगा आपकी पसंद के ने नक्ष नहीं होंगे हाइट वे प्रकृति सब कुछ देख रही है वो एक दिन उसको अपने कदमों पर लाकर खड़ा कर देती है जब वो कहता है कि वही जीवन अच्छा था कम से कम वही वापिस मिल जाए ऐसी नौबत आपको नहीं आने देनी कोई आपको छोड़ के जा रहा है कोई आपको जज़ कर रहा है कोई आपका मजाक उड़ा रहा है कोई आपको बुरा कह रहा है कोई आपको बेकार कह रहा है और आपने उस कोई को अपना भगवार मना लिया उसने कहा है तो मैं ऐसा ही हूँ इस दुनिया में करोणों लोग है, सब की राय अलग है, सब जो जो कहेंगे आप वो बन गए, किसी के लिए आप बंदर बन गए, किसी के लिए गदे बन गए, किसी के लिए कुत्ते बन गए, पर जो हो वो नहीं बन पाए, क्योंकि आप उन पर निर्बर हो, अपने आपको ज जानता है आपके जीवन की घहराई को नहीं जानता आज के बेसिस पे जज़ कर रहा है कुछ इंसानों को दूसरों को नीचा दिखा के मज़ा आता है और आप उनकी हां में हां मिला के खुद को जज़ कर रहे हैं किया समझदारी हुई यह उनके एक ख्याल आपका बिजनस नह कर दी हाद मुसमान भी कर दी है चाहे अकेले पढ़ जाओ बिल्कुल अकेले हो तो भी खुद का साथ नहाओ कुछ से प्रेम करो खुद के साथ खड़े रहो खुद की तरीफ करो खुद को सुधारो आके बढ़ो थैंक यू अल्द बेस्ट